ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਟੈਕਸ ਨਾਲ ਹੀ ਦੇਸ਼ ਚੱਲੀ ਜਾਂਦਾ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਉਹ ਕਿ ਸਾਡੇ ਟੈਕਸ ਤੋਂ ਇਹ ਪਾਣੀ ਫਰੀ ਲਾਈ ਜਾਂਦੇ ਆ ਉਹ ਭਲਿਆ ਲੋਕਾਂ ਉਹ ਡੁੱਬ ਕੇ ਮਰ ਜਾ ਉਧਰ ਜੋੜੀ ਬੈਠਿਆ ਸੀ ਮੋਦੀ ਨੂੰ ਤੇ ਆ ਮੁੰਨੀਆ ਸਾਡੇ ਹੱਥ 'ਚ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਬਲਦ ਖਿੱਚਦੇ ਸੀ ਤੇ ਕਿਸਾਨ ਥੋੜ੍ਹਾ ਤਰਸ ਕਰਕੇ ਹੁਣ ਗਾਸ ਲੈਂਦਾ ਸੀ ਹੁਣ ਮੋਦੀ ਜੋੜਿਆ ਸੀ ਸਮਝਦੇ ਆ ਹੁਣ ਇਹ ਤਾਂ ਦਾਵ ਦੇ ਹੀ ਜਾਣੀ ਹੈ ਹੁਣ ਸਾਜਾ ਸਾਡੀ ਦਾਵ ਘੱਟਦੀ ਹੈ ਮੋਦੀ ਕਦੋਂ ਗੁੱਟਨੇ ਟੇਕਦਾ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਖਾਲਿਸਤਾਨੀ ਫਾਲਿਸਤਾਨੀ ਆ ਗਏ ਚੀਨ ਵਾਲੇ ਤੋਂ ਫੰਡਿੰਗਾਂ ਵਾਲੇ ਆ ਗਏ ਉਹਦਾ ਮੂੰਹ ਤੋੜ ਜਵਾਬ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਵੀ ਅਸੀਂ 70 ਸਾਲ ਪੁਰਾਣੀ ਜੇ ਸਾਂਭੀ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਉਹ ਹਾਂ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਜੰਪਲ ਹੈ ਸਾਡੇ ਦਾਦੇ ਪੜਦਾਦੇ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ 2 ਲੱਖ ਦੇ ਕਰਜਾਈ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ 2-4 ਕਿੱਲਿਆਂ ਵਾਲੇ ਪਰ ਬਾਈ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਭੁੱਖੇ ਨਹੀਂ ਮਰਨ ਦਿੰਦਾ ਪੈਸੇ ਚਾਹੇ ਉਹਦੇ ਅਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਵੀ ਦੇਣੇ ਆ ਸਾਨੂੰ ਚਾਹ ਗੁੜ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਬੈਠਣ ਦਿੰਦਾ ਲੀੜੇ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਬੈਠਣ ਦਿੰਦਾ ਰੱਬ ਨਾ ਕਰੇ ਕੋਈ ਦੁਰਘਟਨਾ ਹੋ ਜਾਵੇ ਕੋਈ ਬਿਮਾਰੀ ਪੈ ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਪੈਸੇ ਤੋਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਈ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦਾ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤੁਸੀਂ RMB ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਟਿੱਕਰੀ ਬਾਰਡਰ ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਆ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਵੱਖੋ ਵੱਖਰੇ ਰੰਗ ਜਿਹੜੇ ਆ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਹੇ ਆ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਟਰਾਲੇ ਨੂੰ ਸਜਾ ਕੇ ਲਿਆ ਰਿਹਾ ਹਵੇਲੀ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਐਲਈਡੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਵੀ ਦੇਖੀਆਂ ਨੇ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਟਰੈਕਟਰਾਂ ਨੂੰ ਸਜਾ ਕੇ ਲਿਆ ਰਿਹਾ ਪਰ ਜੱਸੀ ਪਾਓ ਵਾਲੀ ਤੋਂ ਆਏ ਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵਿਰਾਸਤ ਹੀ ਚੱਕ ਲੈਂਦੀ ਨਾਲ ਵਿਰਾਸਤ ਕਿਵੇਂ ਚੱਕ ਕੇ ਲੈਂਦੀ ਆ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਤੁਸੀਂ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਉੱਪਰ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋਵੋਗੇ ਹਲ ਇਸ ਹਲ ਦੀ ਉਮਰ 70 ਸਾਲ ਆ ਪਰ ਇਹ ਇੱਥੇ ਕਿਉਂ ਲੈਂਦਾ ਅਤੇ ਬਾਈ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਲਿਆਂਦਾ ਵੀ ਸਪੈਸ਼ਲ ਪਰੇਡ ਦੇ ਲਈ ਆ ਬਾਈ ਹੋਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਜੱਸੀ ਪਾਓ ਵਾਲੀ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਬਠਿੰਡਾ ਬਾਈ ਜੀ ਸਵਾਗਤ ਆ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ ਹਲ ਪਿਆ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਰਿਭਾਸ਼ਾ ਦੱਸ ਦਿਓ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਹਲ ਹੈ ਬਾਈ ਜੀ ਇਹਦੀ ਪਰਿਭਾਸ਼ਾ ਤਾਂ ਇਹ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਹਲ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਕਿਸਾਨ ਦਾ ਬਾਈ ਜੀ ਆਈਡੈਂਟੀਫਾਈ ਹੈ ਸਮਝ ਲਓ ਡਰਾਈਵਿੰਗ ਲਾਇਸੈਂਸ ਵੀ ਹੈ ਆਧਾਰ ਕਾਰਡ ਵੀ ਹੈ ਸਾਰੇ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਹਲ ਦੀ ਪਰਿਭਾਸ਼ਾ ਕੀ ਹੈ ਹਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਿਸਾਨ ਦਾ ਇੱਕ ਚਿੰਨ੍ਹ ਹੈ ਕਿਸਾਨੀ ਦਾ ਚਿੰਨ੍ਹ ਹੈ ਅਤੇ ਕਿਸਾਨ ਕੀ ਹੈ ਕਿਸਾਨ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਚਿੰਨ੍ਹ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਇਹ ਦੇਸ਼ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਭਾਰਤ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਇੰਡੀਆ ਇਹ ਖੇਤੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਦੇਸ਼ ਹੈ ਜੀ ਇਹ ਨਿਰਭਰ ਕਿਹਦੇ 'ਤੇ ਹੈ ਬਾਈ ਜੀ ਖੇਤੀ 'ਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਇਸ ਲਈ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹਲ ਹੈ ਇਹ ਕਿਸਾਨ ਦਾ ਚਿੰਨ੍ਹ ਹੈ ਕਿਸਾਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਇਹ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਚਿੰਨ੍ਹ ਹੈ ਇਹ ਕਿਸਾਨ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਸੁਪਨਾ ਖੇਤੀ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਤਾਂ ਲਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ ਬਾਈ ਹਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਹ ਇੱਕ ਆਈਡੈਂਟੀ ਕਾਰਡ ਹੈ ਕਿਸਾਨ ਦਾ ਆਈਡੈਂਟੀ ਕਾਰਡ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਖਾਲਿਸਤਾਨੀ ਫਾਲਿਸਤਾਨੀ ਆ ਗਏ ਚੀਨ ਵਾਲੇ ਤੋਂ ਫੰਡਿੰਗਾਂ ਵਾਲੇ ਆ ਗਏ ਉਹਦਾ ਮੂੰਹ ਤੋੜ ਜਵਾਬ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਵੀ ਅਸੀਂ 70 ਸਾਲ ਪੁਰਾਣੀ ਜੇ ਸਾਂਭੀ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਉਹ ਹਾਂ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਜੰਪਲ ਹੈ ਸਾਡੇ ਦਾਦੇ ਪੜਦਾਦੇ ਜਿਹੜਾ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਸੀ ਨਾ CCA ਪਲੀਫੀਫੇ ਬਾਲੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹੋਣਗੇ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਆਈਡੈਂਟੀ ਕਾਰਡ 'ਚ ਕੀ ਫਿਰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਡਾਕੂਮੈਂਟ 70 ਸਾਲ ਪੁਰਾਣਾ ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਨਾ 40 ਸਾਲ ਪੁਰਾਣਾ ਚਾਲੂ ਜੀ ਤਾਂ 70 ਸਾਲ ਆਰਾ ਪੰਨ ਲੈ ਆਏ ਅਜੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਖਾਲਿਸਤਾਨੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸੇ ਤਾਂ ਇਹ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਫਿਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣੀ ਹੈ ਵਿਰਾਸਤ ਆਪਣੀ ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਦਿਖਾਉਣੀ ਹੈ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਵੀ ਇਹ ਹਾਲ ਹੈ ਜਾਂ ਕੀ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਲਿਖ ਕੇ ਲਾਉਣਾ ਪਊਗਾ ਇਹ ਹਾਲ ਹੈ ਕਾਹਦੇ ਨਾਲ ਚੱਲਣ ਵਾਲਾ ਬਲਦ ਨਾਲ ਚੱਲਣ ਵਾਲਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋਗੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹਾਲ ਹੈ ਅਸੀਂ ਇਸ ਹਾਲ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਰੰਗ ਕਰਕੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨਾ ਬਾਈ ਉਹ ਤਿਰੰਗੇ ਵਾਲਾ ਕਰਕੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਸਾਨੀ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਇਹ ਤਿਰੰਗੇ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੰਭਵ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਖੇਤੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਸੋਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਕਿਸਾਨੀ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਇਹਦੀ ਕੋਈ ਵਜੂਦ ਹੋਊਗਾ ਇੱਕ ਦਿੱਲੀ ਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਸੁਣਿਆ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਜੇ ਇਹ ਹਲ ਚੱਲਦਾ ਨਾ ਬਾਈ ਸੋਡੇ ਢਿੱਡ ਤਾਂ ਭਰਦੇ ਆ ਇਹ ਪੀਜੇ ਪੂਜੇ ਇਹ ਹਲ ਹੀ ਬਣਾਉਂਦਾ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਜਿਹੜੇ ਬਰਗਰ ਪੀਜੇ ਖਾਂਦੇ ਸਮੋਸੇ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਬਣਦਾ ਹੈ ਇਹ ਭੁੱਲ ਜਾਓ ਤੁਸੀਂ ਜਿਵੇਂ ਕਈ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਕੀ ਲੋੜ ਹੈ ਦੁੱਧ ਪੈਕਟਾਂ ਵਾਲਾ ਲੈ ਲਾਂਗੇ ਸਬਜ਼ੀ ਮੰਡੀ ਤੋਂ ਸਬਜ਼ੀ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਹ ਭਾਈ ਸਬਜ਼ੀ ਮੰਡੀ ਸਬਜ਼ੀ ਤਾਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜੇ ਹਲ ਖੇਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲਦਾ ਹੈ ਜੇ ਹਲ ਖੇਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲਦਾ ਤਾਂ ਹਰਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਹਰੇ ਚਾਰੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਪਸ਼ੂ ਪਾਲਦੇ ਹਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਪਸ਼ੂ ਦੁੱਧ ਦਿੰਦੇ ਹੈ ਇਹ ਗੂਗਲ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਫਿਰ ਪੈਕਟਾਂ 'ਚ ਪੈਂਦਾ ਫਿਰ ਪੈਕਟਾਂ 'ਚ ਪੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਘਰਾਂ 'ਚ ਪਹੁੰਚਦਾ ਫਿਰ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਦਾ ਫਿਰ ਚਾਹ 'ਚ ਪੈਂਦਾ ਇਹ ਭੁਲੇਖੇ ਕੱਢਦੇ ਮਨ 'ਚੋਂ ਕਿਸਾਨ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਸੁਪਨਾ ਲੈਣਾ ਅਸੰਭਵ
सारी कल्प हो जानी है इस देश की जो किसानी बर्बाद होगी जो मोदी कर फिर किसान भी किसान है बई आपकी जान बार देंगे और मोदी तेरी बोधी फड़ी बैठे है ऐ नहीं छड़नगे एडे छेती पर ना पाई बैठे तेरे गल च। अच्छा यदि उम्र जिदा मैं कहा 70 साल सही है उम्र के इदू भी पुराना कहे भाई जी आईडिया हो सकता पुराना हो तो चौथी पीढ़ी च आ गया भाई वध भी हो सकता है चौथी पीढ़ी दा एक पता की है सुनू मैं दसा उधरले पासे बल्द जुड़दे आ दे जी आ सर पासे करी मैं मुन्नी दिखाई गए परे हो आ हुंदिया भाई मुन्नी उधर जोड़ी बैठे सी मोदी नू त्या मुन्निया साडे हाथ सी किसानां दे अगे तां बल्द खिंचदे सी ते किसान थोड़ा तरस करके हुण गाथ लैंदा सी हुण मोदी जोड़िया सी समझदे आ हुण इह ते दाब दे ही जाणी है हुण साजा साडी दाब घटदी है कि मोदी कदों कुटने टेकदा आही देखदे आ बस पूरे पिंड ने सोचा कि यार ये चीज़ लिया जाए यह सोचा कि मैं चलो पिंड दे विच पिया गा मान लिया ये क्यों सोचा भी यार परेड दे विच लै के चली गए इहनूं दिखाउणे आ जाके क्योंकि भाई जी जिवें मैं तुहानूं पहलां भी दस्सिया भी सारे पिंड दे विच असीं तलाश करियां चीज़ां बहुत पईआं पुराणियां बड़ियां पईआं ने पर जिवें तुहानूं दस्सिया भी हल है जिहड़ा उह किसानी दा इक लाइसेंस है भाई तां करके इत्थे लै के आए हैं क्योंकि असीं लै के लंघांगे लोग सवाल करनगे जां तुहाडे माध्यम राही देखणगे इह गल्लां नूं सुणनगे क्योंकि हाल है जड़ा वो किसानी नाल सीधम सीधा जुड़िया आइडेंटीफाई है किसानी की जी खेती वो इस हालां नाल ही होंदी ठीक है हुण ट्रैक्टर आ गए बड़े बड़े हल संदे बदल गए ना पर परिभाषा तो उही रहूगी ना परिभाषा नहीं बदल लगी बाहुनी तो आप जमीन ही है ना वो चाहे बल्द नाल वाल गए चाहे जौंडियर नाल वालीए इन्ना ही फर्क पिया है जौंडियर वाले भी इन्ना हला नहीं किया बिल्कुल किया जी बिल्कुल किया जे साडे बजुर्गां ने ये हल वाहे ने बल्दां नाल जोते लाला सुबह तो शाम तक टिब्बे फिर हौली हौली संदे बदल दे गए टिब्बे चकते गए हाँ हल बदल गए परिभाषा नहीं बदली बई इन्हां हलों तो चल के अज जौंडियर मुकदे फिरदे जिहड़े मोदी नूं भेड़े लगी जांदे आ उहदियां अखां च चुभदे आ। एक की मैं कुछ दिन पुरानी डिबेट सुनी शिव सेना दे दो जिहड़े पंजाब दे आगू होणगे जे तुसीं भी जाणदे हो उन्होंने की कहा आके किसान नहीं हो सकते जोड़े एडे एडे चौड़े टायर पाँदे जीपा के घूमते एडे एडे बड़े ट्रैक्टर ले फिर 60-60 हार्स पावर के सोना लीका कूदे तो किसान ही नहीं हो सकते वो भलिया लोका बाहर निकल बाहर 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 आ खेतों च फिर तेनों पता लगू किसानों को किमें बने है उन्होंने बच्चा पुछ उन्हों तो किमें बने तेन सारा कुछ दस देने हकीकत तो वाकफ हो एवें ना यार चढ़ाइया मारी चल कौन ले फिर उन्हें की कहा उन्हें कहा कि ये जो किसान आ साडे टैक्स तो शिव सेना के टैक्स ना ही देश चली जाता मैं तो उद्दे पता लग्या क्योंकि साडे टैक्स तो ये पानी फ्री लाई जाए वह भलिया लोका वो डुबके मर जा जे किसानों कुछ मिलता की है एक पानी फ्री यही मिलता ना वो लाने कि वास्ते है देश वास्ते लाने जे किसी ने 10 किले कणक बीजी है भाई वो सारी आप नहीं खाऊगा आप तो उन्हें किले डेढ़ किले की खानी है ये उन्ना वास्ती होनी है जिहड़े कहिंदे पानी फ्री ले जांदे पानी फ्री ले जांदे ये भी कहिंदे भी अन्नदाता नहीं हैगा किसान असी तां पैसे दे के लैने आ असी अन्नदाता क्यों कह दिए किसान नूं कहिंदे अन्नदाता नहीं कहिंदे असी किसान नूं। अच्छा फिर तां बड़ा लोट है कम साडे खेतां च आ जाण उत्थे ढाले सिट देण तां नोट हो जाणगे जे 10 दा नोट सिट देण की है 2000 दे उग्गे वे मोदी वाले नवें की है कोई 20000 दे नूं उग रिहा वे उह भलिया लोका जमीन दे विच बीज बोणा पैंदा है फिर मेहनत करनी पैंदी है पानी लाने पैंदे है रातां चकनियां पैंदियां जिवें इन्हां नूं भुलेखा सी ना भी इत्थे कम नहीं ठंड तो डरदे भज जाणगे डर जाणगे और भुलेखा कढ़दे यार पोहदियां रातां दे विच बर्फ जमी पई हुंदी आ बाहर खेतां दे विच जदों नंगे पैरी तुरदा जट ते ऐ नहीं पता हुंदा तुरिया जांदा 10 सप्पां दे उत्तों दी लंघ गया कि किन्ना जे किते पराली ते झोनी ते सौंजे ना तड़के उठ के पता लगता भी इतने तो 2 सप्प भी लंघ गए लीह तो पता लगता बई नहीं पता लगता इन्हों की पता बई यार भी कणक आउंदी किवें साडे तक ये सोच लैन बोलन हट जाएंगे। एक होर डिबेट च मैं सुनिया सी किसी पत्रकार ने पुछया शिव सेना वाले नूं अगे भाई रंग ही दस दे तिरंगे दे की है तेन नहीं नहीं तो सोनू पता हो वो भाई पुछे तो तेनू ऐ दसना तो तू है सोनू पता हो जी इन्नी कि सोच है बई उन्होंने की पता है जो बिल फ्री है मोटर का क्यों करया है किसान कणक बेचता कणक पैदा करता ना कि आटा बेचता वो कोई बिजनेस नहीं है। सत श्री अकाल।
किसान है जो बिजनेस नहीं करता, किसान कणक पैदा करता ना कि पी के आटा बना के थैलिया च बेचता, बिजनेस नहीं है। जिन्ना सरकार मुल तय कर देंदी है बई असी कुछ लेके आ जाता है, 70% किसान तो नहीं बई जिन्होंने 10 साल रुपया नहीं अड़ती है, तो देखा गया जो फसल बेच के कली परची जी दे देना अड़तगा आ ले जा बई इन्ने बद गए तेरे च होर चाह गुड़ लै जी होर की है। पर एक गल ये भी है बई आड़ती का भी धन्यवाद है, असी पहला भी 2 लाख के करजाई होंने 2-4 किलिया वाले, पर बई वह सानू भुखे नहीं मरन दिता, पैसे चाहे वे असी किन्ने भी देने हैं, सानू चाह गुड़ तो नहीं बैठन दिता, लीड़े तो नहीं बैठन दिता। रब ना करे कोई दुर्घटना हो जाए, कोई बीमारी पै जाए, सानू पैसे तो भी नहीं बई जवाब दिता, धन आ वह भी। तो कई बार तो भाई मैं ये भी हालात वेखे है आड़ती वीर का जिगरा बहुत बड़ा है, की होंगे ना जिमें कोई किसान तो कोई मार पै गई है ना, फेल हो गया, कुछ भी घाटा पै गया, कोई बीमारी टमारी पै गई, या यार ब्याह करना पै गया, 2 किले वाले ने ब्याह करता ना कुड़ी का, वो की करता भी 5-7 साल तक तो देखते नहीं, ब्याज ब्याज ला के आपका बधाई जाता, वह तो की होंगे भी यार ये पैसे नहीं दिता की करिए, वो 4 बंदे सामने च पेंदे है भी बई यार निबड़ जाए ये कोई है कि मेरे अखी देखने की गल है बई वो मूल लेके निबड़िया निबड़ जाते हैं रौला नहीं हो पाते। जे जे फिर हूँ बिल पास होंगे फिर मानिया डानिया को आप बग जाया करा भाई जी, सुपना भी नहीं ला सकते भाई 2-4 लाख ओ भाई ये तो आड़त गई है, जेड़ा जमीन फसल बेचने तो पहला पैसे दे ही बैठा होंगे अपन, ये तो साले सू त्यौने नहीं किधर गए, साड़ी फसल ले जा करे फिर मगर इन्हों भालना पा करूँ कितने असं पैसे लेने हैं, जिन्हें पैसे साड़ी फसल से होया करे वो अस इन्हों के भालन से ला दया करा, असी तो फिर ठण ठण गोपाल उ रहे साढ़े को भाई। भाई जी अज आप सड़कों पर बैठे हाँ, ये आप मनीए ज ना मनीए दोष साडा ही आ, है दोष मनते हो जे असी इदा के लीडर चुन के मूहरे करते उन्होंने वोटा पाती तो उन्होंने असी मूहरे किया, उन्होंने सानू अज सड़कों पर बिठाता, वोटा जिन्हें इतने आए इन्ह ने पाइया ने, कोई उत्तों तो डिग के वोटा नहीं पा गया, तो फिर हकूमत हजे भी गल मन क्यों नहीं रही साड़ी। भाई जी आया साडा ना जिहड़ा जो सिस्टम चल रहा यानी कि साढ़े च हिम्मत ही है नहीं, असी सच नूं सच ते झूठ नूं झूठ कह दिए, जिन्ना चिर असी ये सिस्टम नहीं ना बनाउंदे वी सच नूं सच ते झूठ नूं झूठ कह दिए, उन्ना चिर ये लीडर साडा इदां ही कुटमार करदे रहणगे, इदां दे बिल ही पास लैगे जिन्ना चिर भरा यानी कि सही हो जाणगे सारे, जिवें हुण एक ही जाए हो जिवें आह बिल पास करते इहदे हुण सारे लोकां नूं पता लग गया किसानां नूं साडीआं जमीनां जाणगीआं, ऐ हो जूगा ऐ हो जूगा, उहदे हुण सारे संबंध विच इत्थे दिल्ली आ गए, हुण सारा दा एक हो गया, हुण इही सोच इक आपके मनों बना लें भी असं लीडर भी जो पिंड आने असं उन्होंने घेरा तो फिर आके लीडर भी जमा सीधे हो जाएंगे। पर सिस्टम सिस्टम इदू वधिया बन सकता जो हूँ बनया गया, क्योंकि इन्ना एक जो हूँ असी दादियां दे नाल गल करते हैं उत्तों बजुर्गों के नाल गल करते हैं तो यही कहें कि इदा की लहर असी नहीं देखी, इदू पहला नहीं देखी, लहर चाहे उठिया पर असी नहीं देखी कि साड़ी भाईचारक सांझ वधाई आ किन्ने राज आ किन्नियां स्टेटां जिन्हां ने सानू एक कर दिता, इस तो जे हाले भी कोई नवा बदल असी नहीं लिया सकते तो बुद्धिजीवी तो यह कहें कि इस बाद फिर बदल आ भी नहीं सकता जे हाले भी नहीं आता। ये सही गल है जी, हुण जाने कि बिल पास होण करके आपां सारे एक च हो गए जाने कि तो यही एक इदा ही बना के रखांगे तो सारे सिट रहांगे जाने कि तो नहीं बहुत मुश्किल आने की घड़ी के नहीं कि हुण पर बाबे नानक की कृपा ना हुण सारे भरावां दा एका हो गया, इन्ना एक सोचा भी नहीं कदे भी अपने लोगों च इंसानी तो जमा ही मर गई सी जिवें कह दिए हुण इंसानी तो आउंदी है जे किसी तों कोई चीज़ मंगी दी आ जब कुछ कहीदा भी इधर होया जमा नॉर्मल सुभा च बंदा जानी कि कहता जिम्मे अपना पुराना मित्र आ जा अपना पुराना गवंढी ए चलता सारे एक जिथे तो हूँ एक बहुत वधिया बनया बाबे की कृपा। असी तो यह भी चीज़ छड़ती सी जिवें कहते भी कांग्रेस अकालिया का जिहड़ा उन्होंने भोग हुंदा सी उन्हां ते नहीं जांदे सी, जे आप वालिआं दा ब्याह गया सी उन्हां ते नहीं जांदे सी, हुण मैनूं लगदा वो चीज़ां साडे पिंडां दे विचों खत्म हो गईआं, असी पूरा सफाया करता कि असी एक झंडे थल्ले हाँ, वो झंडा हक सच का वो झंडा साढ़े किसानों का आ, तो लगता कि साड़ी राजनीति हुण बदलूगी, हुण असी बदल चाहुंदे हां क्योंकि साडीआं वोटां भी जिहड़ीआं नेड़े आ गईआं, तो पैरां थल्लों उन्हां दे थल्लों कुछ कुर्सी खिसकदी तां उन्हां नूं दिस ही जांदी है, इह तां उन्हां नूं पता उत्ते बैठे तड़फी तां जांदे आ, गल सही आ जमा सही है गल जी। हुण लोक लीडर नूं पहचान गए भी सानूं इह किद्दां वेचदे आ साडे कोल की कहिंदे आ, अगे नहीं पता चलदे हुण सोशल मीडिया राहीं सारा कुछ पता चलदा भी उत्थे की कहे इत्थे की कहे, इस करके सारे लोग हुण जाणू हो गए लीडरां तों भी इह सिरे दे गप्पी आ, इह आपदा सिर्फ प्रॉफिट देखदे आ साडे लई कुछ नहीं देखदे, हुण लोकां दा पिंडां दे विच बहुत ज़्यादा जागरूक हो गई, जिवें हुण पार्टियां का मैं ना नहीं लेना चाहूँगा, वो पता ही है अपन भी ना पार्टियां ने जानी कि लुटिया ही है।
बिल्कुल हाँ सानू आप आपके बच्चों लिदा पार्टियां तो नकारा करके एक नवी लहर जो आप लगते चंगे बंदे आ उन्होंने सपोर्ट करके उन्होंने आप अगे लैके तो हो सकता अपने सिस्टम के हौली हौली सुधार हो जाए पर हाले भी लगता आप बहुत बहुत लेट हो गए ये चीज़ा करने तो इदों पहला होनिया चाहिदियां सी साडे बापू हुरे साडे बापू हुरे साडे दादे हुरे वह चीज़ा करते रहे पर आप लेट हो गए इदों पहला ही जे चीज़ हो जाती बदल हो जाता शायद अज असी सड़कों पर ना होंगे अज असी आपके घर होंगे साडी दिवाली भी इत्थे लंघी आ साडी लोहड़ी भी इत्थे लंघी आ साडी 26 जनवरी भी इत्थे लंघी आ ये नहीं पता अगे किन्ने त्यौहार साडे ना सड़कों पर ही लंघने आ और सही गल है जी ये तो हम लोगों के एक ने जाने की सही कर देना सारों देखो जी कोई गल नहीं असी दो त्यौहार इतने देख ले दो तीन चार होर इतने देख लाँगे कोई चक्कर ही नहीं है साडा सबर है ना जिहड़ा वो मोदी टणका टणका के देखी जाता तिड़कूगा कि तिड़कना ला नहीं पर जे असी हुण 5-7 त्यौहार है जिहड़े इतने मना लाँगे उदू बाद अगला सुपना जिहड़ा भविख असी वह देखी जाने भाई बहुत चंगा आने वाला है बड़ा उज्ज्वल आने वाला है जे अज असी इत्थे हार गए भी चलो यार अगे विसाखी जवाकों नाल जां तलवंडी मत्था टेक के बनावांगे नहीं हुण तां साडी तलवंडी भी इत्थे है दमदमा साहब इत्थे ही आ गया भाई साडे कोले गुरु ने आपे आ जाना चल के असी इत्थों मत्था टेक देंगे गुरु ने कबूल कर लेना भाई सानू कोई चक्कर ही नहीं हैगा चाहे 10 त्यौहार सानू इत्थे देखने पै जाण एक जिहड़ा तुसीं सवाल करिया सी पार्टियां दा उहदे च दो तीन गलतियां ने भाई एक तो की हुंदा ना जिहड़े पिंडां दे विच इक दो घड़म चौधरी हुंदे ने सारियां पार्टियां दे हुंदे ने कुछ तो वह वोटां मुल मल लैण की कोशिश करदे आ कुछ लोगों नूं की सुपने दिखाउंदे आ सोडे कम नहीं होने सोडे कम नहीं होने मेरे अर्गे दे जवाक होया नहीं हुंदा पहले सोचिंदे वी आपां जवाक ही लवा लांगे यार आह चीज़ां ने मार लिया सानूं वो यार जे आपां कितें फड़े फुड़े गए थाने च जमानत कौन कराऊ वो जो तो फड़िया जावेगा देखी जाऊ तू पहले ही कोई सोची जाना यार आ चीज़ा ने मारे हुए पर आ जड़ा अंदोलन आ ना भाई ये लहर ने सारा कुछ सब दे माइंड ही बदल के रखते भी यार इन्हें तो हूँ कुछ हो नहीं सकता अपनी तो जिंदगी जी साडे बजुर्गों की तो साडी जिवें निकली जाती है असं ये सोचते भी साडे बच्चों की जिंदगी जा रहा है ये ना हो पहला इन्हों वोटा पाइए फिर इन्हों मगर झंडे चक तुरे फिर गए रीत मकानी असं जाते जाते एक सुनेहा मैं उन्होंने भरावान के लिए लूँगा बई जे बहर बैठे आ शायद कितना कित गल रह जाए जदों सानू फोन आउंदे आ दफ्तर दे विच तां इही कहिंदे आ कि असीं इत्थे भावें ट्रक चलाउणे आ भावें दिहाड़ियां करदे आ असीं फोन ते इही देखदे रहिंदे आ कि साडे बाई हुरे गए होए आ साडे ताए गए आ साडे बापू गए आ जित के मुड़नगे किद्दण ते उह अपनी हक दी जिहड़ी कमाई आ मेहनत आ उह साडे लंगरां ते ला रहे आ उहनां दे लई सुनेहा उहनां दा धन्नवाद किवें करना चाहोगे जिहड़े बाई NRI भरा साडे साडे बजुर्ग जो गए आ मेरे वीर गए आ जां जिहड़े कोई नवें गए ने उत्थे बहुत बड़ा धन्यवाद उन्हों का जिमें कहने ना जिमें आप पुतनू थोड़ा जा परवरिश कर दे है ना वो अपना ये देखते हों भी यार अपन कद अज आप परवरिश करते हैं ये अपना बढ़ेपा समारूगा अज की है सब तो पहला धन्यवाद है जे वो कोई पैसा सानू जो अंदोलन वास्ते दे रहे हैं वो कोई होर नहीं दे रहा वो कोई गैर नहीं दे रहे जिमें सरकार आखी जाती है वह फंडिंग हो ही जाती है जो देश तो हो ही जाते हैं वो कौन ना हो वो साढ़े भैन भरा साढ़े धियाँ पुत ने कमा के साडे वास्ते सानू दे रहे ने यार उन्होंने जिंदगी तो जाके देखो 24 चो 18 घंटे कम कर दिया हो फिर कितने जाके उत्थे मेहनत करके कमा के कुछ हिसाब चाहते हैं वो जिवें साडे गुरुआं ने दस्सिया भी दसवंध कटना उवें उह भेजी जांदे आ ते बड़ा धन्नवाद है मैं उन्हां वीरां दा जिन्हां ने उन्हां दी कमाई नूं इत्थे लिया के अज जिहड़ी सही जगह ते लगी जांदी है एदू पहलां बथेरी फंडिंग होई जो वोटों वास्ते फंडिंग होंगी है तो वह फंड है अज यार वो फंडिंग फंडिंग का थोड़ा जहा मतलब है ना फंड से फंडिंग का अज फंडिंग हो गई है ना कि बहरले देशों चु आ रही है वो दे क्यों रहा सानू साडे भैन भाई ने सानू पैसा भेज रहे हैं इन्हों का क्यों ढिड दुखी जाता वो भेजी उधर तान गए तान उधर उन्होंने भविख दसिया इधर अपने काम करने का मुल नहीं पैंदा उधर पैंदा वो 4 रुपये कमाते ने उहदे विचों कुछ हिस्सा इधर भेजते हैं अंदोलन की कामयाबी हो रही है वो वास्ते सरकार किन्निया भी तौमत ला ले खालिस्तान कह ले फंडिंग शडिंग कुछ भी कह ले यार मैनू समझ नहीं आती पहला तो कहते सी पाकिस्तान का हत्थ है खालिस्तान तो शुरू होए पाकिस्तान का फिर एक चीन तो फंडिंग आ गई हूँ जो ये भी पता लगे भी चीन तो भी नहीं आती
ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਭੈਣ ਭਾਈ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਪੈਸਾ ਭੇਜਦਾ ਉਹਨੂੰ ਫੰਡਿੰਗ 'ਚ ਜੋੜਤਾ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚੋਂ ਪੈਸਾ ਆਉਂਦਾ ਚੀਨ 'ਚੋਂ ਪੈਸਾ ਆਉਂਦਾ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਫੜਦੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਫੁੱਟੀਆਂ ਨਾ ਗਰੇਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਬੁੜੀ ਫੰਡਿੰਗ ਹੋਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜੀ ਬਾਹਰੋਂ ਫਿੱਟੇ ਮੂੰਹ ਤੁਹਾਡੇ ਤੁਹਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਫੰਡਿੰਗ ਹੋਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਫਿਰ ਗੱਲ 'ਚ ਰੱਸਾ ਪਾਊ ਕੌਣ ਉਹ ਕਾਂਗਰਸ ਵਾਲੇ ਪਾਉਣਗੇ ਇੱਕ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਪ੍ਰੋਪੋਗੰਡਾ ਫਲਾ ਛੱਡਿਆ ਇਹ ਤਾਂ ਜੀ ਕਾਂਗਰਸ ਆ ਗਰੇਵਾਲ ਤਾਂ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਰੱਟੀ ਬੈਠਾ ਉਹ ਤਾਂ ਇਹ ਤਾਂ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਭੜਕਾ ਤੇ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਉਹਦਾ ਜਵਾਬ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਦੇ ਤਾ ਆਹ ਕੱਲ੍ਹ ਪਰਸੋਂ ਜਿਹੜਾ ਹਾਲ ਹੋਇਆ ਆਪਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਹੀ ਹੈ ਨਾ ਵੀ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਹੱਥ ਹੈ ਨਹੀਂ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਬਿੱਲ ਮਾਫ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਜੀ ਇਹ ਕਾਨੂੰਨ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਕਾਨੂੰਨ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਵਾਪਸ ਵੀ ਗਰੇਵਾਲਾ ਹੋਣਗੇ ਨਹੀਂ ਕਰਨੇ ਪੈਣਗੇ ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਨਾ ਮੂਹਰੇ ਜੋੜੀ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਦਾਵ ਦੇਈ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਦੇ ਦਾਵ ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਜਾ ਕੇ ਰੁਕਣੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਉਹ ਤਾਂ ਚਲ ਜਿਵੇਂ ਭੈਣ ਭਾਈ ਸਾਡੇ ਜੁੜੀ ਜਾਂਦੇ ਦਾਵ ਵਧੀ ਜਾਂਦੇ ਖਿੱਚਣ ਵਾਲਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੈ ਮੋਦੀ ਉਹ ਆਖਿਰ ਤਾਂ ਗੋਡੇ ਟੇਕੂਗਾ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਚਿਰ ਉਹਦਾ ਦਮ ਪੱਕਾ ਵੀ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਖੁੱਚੇ ਜਾਊ ਖਿੱਚੇ ਟੇਕਣੇ ਪੈਣਗੇ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਟੇਕੂਗਾ ਮੱਥੇ ਟੇਕੂਗਾ ਸਾਡਾ ਸਬਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬਹੁਤ ਵਿਸ਼ਾਲ ਅਤੇ ਵੱਡਾ ਸਬਰ ਲੈ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਨਾ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਡਰਨ ਵਾਲੇ ਹਾਂ ਨਾ ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ 'ਚ ਕੋਈ ਹਕਾਰ ਆਉਣਾ ਨਾ ਹੀ ਸਾਡੇ 'ਚ ਕੋਈ ਹਕਾਰ ਹੈ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਵਾਸੀ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰੋਂ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਰਸਤੇ ਭੇਜ ਰਹੇ ਆ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਖਾਣ ਵਾਸਤੇ ਢਿੱਡ ਤਾਂ ਭਰਨੇ ਪੈਣਾ ਬਾਈ ਜੇ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਬੈਠਾ ਅੱਜ 35 ਲੱਖ ਬੰਦਾ ਉਹ ਕੰਮ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕੋਈ ਕਰ ਰਿਹਾ ਢਿੱਡ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਭਰਨਾ ਹੀ ਹੈ ਉਸਦੇ ਖਾਣ ਵਾਸਤੇ ਜੀ ਉਹ ਬਾਈ ਧੰਨਵਾਦ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜੇ ਕੋਈ ਇੱਧਰ ਰਸਤੇ ਭੇਜਦੇ ਆ ਬੜਾ ਧੰਨਵਾਦ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਧੰਨਵਾਦ ਨਾਲ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਲੰਗਰ ਇਹਨਾਂ ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਢਿੱਡ ਭਰ ਰਹੇ ਆ ਸਰਕਾਰ ਕਮਲੀ ਹੋਈ ਫਿਰਦੀ ਹੈ ਕੋਈ ਰਾਹ ਨਹੀਂ ਤੇ ਆਉਂਦਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਤੇ ਆਉਂਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਦੂਸ਼ਣਬਾਜ਼ੀ ਕਰਦੇ ਆ ਉੱਧਰ ਉੱਧਰ ਆ 26 ਵਾਲੀ ਪਰੇਡ ਹੋਣ ਦਿਓ ਜੀ ਪੂਰੀ ਹੋਣੀ ਹੋਣੀ ਆ ਹੋਊਗੀ ਜੇ ਸਰਕਾਰ ਕੋਈ ਕੁਝ ਚਾਲ ਵੀ ਚੱਲੂਗੀ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਨਾਕਾਮ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾ ਬੰਦਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਛਾਂਟ ਕੇ ਬੋਦੀਆਂ ਫੜ ਕੇ ਪੱਟ ਲਾਂਗੇ ਜੇ ਵਿੱਚ ਭੇਜਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਗੇ ਐਂ ਫੜ ਲਾਂਗੇ ਬੋਦੀ ਤੋਂ ਐਂ ਚੱਕ ਕੇ ਫੜਾ ਦਾਂਗੇ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਫੜਾਇਆ ਪਰ ਉਹ ਗੱਲ ਵੱਖਰੀ ਹੈ ਕੋਈ ਪਰਚਾ ਨਹੀਂ ਬਾਈ ਕੋਈ ਉਗ ਸੁਗ ਨਹੀਂ ਬੰਦੇ ਗਏ ਕਿੱਧਰ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਹੀ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਾਡਾ ਫਰਜ਼ ਕੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਇਹ ਦਿਖਾਉਣਾ ਸੀ ਕੋਈ ਕੁੱਟਮਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਗਲਤ ਪਰਸਨ ਨੂੰ ਬੋਦੂਆਂ ਫੜ ਕੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਫੜਾਉਣਾ ਹੈ ਸਾਡੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਵੀ ਕਾਮਯਾਬੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਕੁੱਟਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਪਰ ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜੂ ਵੀ ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਭਣੁੱਗੇ ਬਣ ਗਏ ਨਹੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕੁਛ ਚੱਲਣ ਦਿੰਦੇ ਫਿਰ ਘੁੱਟਣੇ ਟਿੱਕ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਬਾਈ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕੀਮਤੀ ਸਮਾਂ ਸੋ ਇਹ ਬਾਈ ਹੋਰੇ ਵਿਰਾਸਤ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਆ ਮਕਸਦ ਦਿਖਾਉਣ ਦਾ ਇਹ ਆ ਕਿ ਇਸ ਹਾਲ ਨੇ ਹੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਪਜਾਊ ਕੀਤਾ ਆ ਸਾਡੇ ਬਾਪੂ ਸਾਡੇ ਦਾਦਿਆਂ ਨੇ ਵਾਹਿਆ ਉਪਜਾਊ ਕੀਤਾ ਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਉਸ ਹਕੂਮਤ ਨੂੰ ਦੇ ਦਾਂਗੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਵਪਾਰੀਆਂ ਦੇ ਹੱਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਆ ਹਾਂ ਜੇਕਰ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੈਅ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਮੁੱਲ 'ਤੇ ਕਣਕਾਂ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਫਸਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਪਤਾ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਤੈਅ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਬਿੱਲਾਂ 'ਤੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀਆਂ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇ ਦਈਏ ਇਹ ਗਰਾਊਂਡ ਜ਼ੀਰੋ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਾਇਦ ਗੋਦੀ ਮੀਡੀਆ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਦੀ ਨਾ ਕਰੇ ਅਸੀਂ ਗਰਾਊਂਡ ਜ਼ੀਰੋ 'ਤੇ ਅੱਗੇ ਵੀ ਬਣੇ ਰਹਾਂਗੇ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤ ਜਸ ਗਰੇਵਾਲ ਦਿਓ ਜਾਸ਼ਤ ਦੇਖਦੇ ਰਹੋ ਆਰ ਐਮ ਬੀ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ